प्रधाननगर थाना की सादे पोशाक की पुलिस ने प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक युवक को किया गिरफ्तार। प्रधाननगर थाना की सादे पोशाक की पुलिस ने 30 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम प्रदीप दर्जी है। वो सालबाड़ी बाजार इलाके का निवासी है। मिली जानकारी के अनुसार रविवार रात को नाका चेकिंग के दौरान पुलिस ने मेथीबाड़ी पेट्रोल पंप के पास एक युवक को बैग लेकर घूमते देखा। इसके बाद पुलिस ने संदेह के आधार पर युवक को रोककर उसकी तलाशी ली। तलाशी के दौरान युवक के बैग से 30 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद किया गया। पुलिस ने जब इस प्रतिबंधित कफ सिरप के लिए जरूरी कागजात मांगे तो युवक कोई कागजात नहीं दिखा सका, जिसके बाद पुलिस ने उसे मादक पदार्थ की तस्करी करने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया। बताया गया है कि युवक पिछले कुछ समय से सालबाड़ी बाजार इलाके में प्रतिबंधित कफ सिरप का डिलीवरी करने का काम कर रहा था। आज आरोपी को सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया गया है। पुलिस पूरी घटना की जाँच कर रही है।